So today, now we are going to see here about that is detection of Staphylococcus aureus from the pharmaceutical product. Okay, so this identification or detection of Staphylococcus aureus, it is we know that this is a pathogenic organism or pathogenic bacteria, and that also causes the infection in the human body. Specifically, this is present in the wounds or in the pus, and this pathogen or that Staphylococcus aureus, it can also determine by using the specific as well as differential media, and both of these media, that may be the specific media or that may be the differential media, that should support the growth of these Staphylococcus aureus, so that its presence in the original pharmaceutical product can be detected. And for this test, again we have to perform the primary test and as well as secondary test here. So in primary test, what is done here? So you have to take the prescribed quantity of that sample in a sterile tube, screw capped tube, or in a jar, or any container आप वहाँ पे ले सकते हो जो कि sterile होना चाहिए, and that consists of the 100 ml of the soybean casein digest medium here. So after taking that sample in this 100 ml of soybean casein digest medium, that container or that screw capped jar, you have to incubate at 32 degree Celsius to 37 degree Celsius for 24 to 48 hours. Okay, so that tubes or that container that is incubated at 24 to 48 hours, and after again subculturing on the plates which consist of that mannitol salt agar medium or Vogel-Johnson's agar medium. So at simultaneously you have to take that sample or subculturing on this mannitol salt agar and Vogel-Johnson's agar medium, and again these plates you have to incubate at 32 to 37 degree Celsius for 18 to 24 hours. Okay, so after incubation, so you have to observe the growth on that particular plates here, that may be plates or in the containers, and you have to perform the gram staining technique, or you have to perform the gram staining. So after gram staining, if there is a observation of cocci, just like a morphology of that staphylococci, that bacteria, they will appear in a like a bunch, or that may be appear that bacteria staphylococci, if they are present in the pharmaceutical product, so that can appear cocci or spherical, and they are present in the bunch like a grapes. So observation of such morphology, that is indicates that pharmaceutical product consists of the Staphylococcus aureus. Okay, just 1 minute. So that pathogen will be present in the pharmaceutical product, or that pharmaceutical product is contaminated. So this is the one test here to identify or to detect whether that pharmaceutical product consists of the pathogen that is staphylococci or not, and at the same time you have to perform the coagulase test. So this is the morphology here, that gram positive cocci, because the staphylococci, they are gram positive in nature, and they are present in the bunch or in the cluster here. Okay, so that bacteria that will be present here, and the colonies, if that pharmaceutical product consists of the staphylococci, then when you are cultivating them on the mannitol salt agar medium, so that colonies will be yellow in color, that is on the mannitol salt agar, and that colonies will be surrounded by the yellow zones, or black colonies surrounded by the yellow zones, that is on the Vogel-Johnson's agar medium. If such colonies will be appear, then you can say that particular pharmaceutical product consists of the pathogen, or they consist of the Staphylococcus aureus. Okay, and at the same time coagulase positive test, that indicates the presence of that pathogen here in the pharmaceutical product or in that particular sample here. Okay, so in this way, just 1 minute. So that pharmaceutical product consists of the pathogen, or it get contaminated by the Staphylococcus aureus. So the another one is here,
So when such type of observation will be there, that is presence of or observation of that gram-positive cocci under microscope or in the cluster form, that indicates that bacteria, these are staphylococci. And at the same time, if such typical colonies will be appear on that Hogel-Johnson media or on that mannitol salt agar medium, so what it indicates? That indicates that pharmaceutical product consists of the staphylococci, or it get contaminated with staphylococci. And therefore, to confirm this, you have to confirm or you have to perform the confirmatory test. Okay, so for confirmatory test, what you have to do? You have to perform the Coagulis test here. And how you will perform this Coagulis test? So that is transfer that respected or suspected colonies here. So whatever that colonies will be there on the medium, so that colonies you have to transfer again on the that is from mannitol salt agar or from Hogel-Johnson's agar medium to the individual tubes which consist of 0.5 ml of that mammalian or rabbit, specifically rabbit or horse plasma. So in sterile test tube, you have to transfer that suspected colonies from the mannitol salt agar or from the Hogel-Johnson's agar medium to the tube which consists of 5 ml mammalian, that is of rabbit or horse plasma, and incubate in water bath at 37 degrees Celsius. So after examining these tubes after 24 hours, if there is a coagulation takes place, okay, coagulation of that rabbit plasma here, so what that coagulation indicates? Occurrence of coagulation indicates that pharmaceutical product or that sample, it consists of the staphylococci, or that is confirmed. So whatever that colonies will appear on that primary test, that is on mannitol salt agar or that Hogel-Johnson's medium, so after performing confirmatory test, that is after performing Coagulis test, you can say that if there is a coagulation occurs, you can say that pharmaceutical product is contaminated with Staphylococcus aureus. So in this way, that Staphylococcus aureus can be detected in the pharmaceutical products. So in this way, that test can detect the that Staphylococci or Staphylococcus aureus in the given sample or in that pharmaceutical product. So this is the diagrammatic representation of how that Staphylococci can be detected. So this is the sample here, which is inoculated in this media here. Then after keeping at 37 degrees Celsius for 48 hours, so after incubation, you have to observe that place. So that may be the nutrient media consisting of or that plates consisting of this Hogel-Johnson agar medium, that may be the mannitol salt agar medium, or that may be the Baird Parker agar medium. Okay, so here when if that pharmaceutical product consists of the pathogen or that staphylococci, then the colonies will be black colonies surrounded by the yellow zones, that is on Hogel-Johnson's agar medium. Then the colonies of this staphylococci on mannitol salt agar after incubation at 37 degrees Celsius for 24 hours, that colonies will be that yellow colonies with zones here or yellowing zones. And on Baird Parker agar medium, that colonies will be black or black shiny colonies surrounded by the clear zones. Okay, so this like this here. So in this way, so when you are transferring that colonies in the primary technique here or primary test on this nutrient media, different or special nutrient media, so that colonies will be appear like this here. On Hogel-Johnson agar, that colonies will be like this. On mannitol salt agar, that colonies will be like this here. And on Baird Parker agar, that black shiny colonies will be there surrounded by the clear zones. Okay, so when such colonies will appear, so what it indicates? It indicates that that pharmaceutical product, it consists of the that pathogen, or it consists it is contaminated with the that pathogen here. And if none of the colonies are characteristics according to like this here, अगर इसमें से कोई भी प्रकार की colonies उस particular media पे grow नहीं होते हैं, तो इसका मतलब है that pharmaceutical product does not consist of that Staphylococcus aureus, or it is not contaminated with staphylococci.
वी कैन से दैट अगर एक भी तरह से ऐसी कॉलोनीज वहां पे मीडिया पे नहीं आती है, इसका मतलब क्या है कि जो भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट आपके पास है या फिर आप माइक्रोबियल लिमिट टेस्ट वहां पे कर रहे हो, तो उस फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट पे या प्रोडक्ट में स्टैफिलोकोका प्रेजेंट नहीं है। लेकिन अगर वहां पे इस तरह की कॉलोनीज आती है तो आपको सेकेंडरी टेस्ट परफॉर्म करनी पड़ेगी, कंफर्मेटरी टेस्ट परफॉर्म करनी पड़ेगी, और फॉर दैट यू हैव टू ट्रांसफर रिप्रेजेंटेटिव कॉलोनीज और सस्पेक्टेड कॉलोनीज फ्रॉम दैट मीडिया, फ्रॉम दिस मीडिया टू द टेस्ट ट्यूब विच कंसिस्ट ऑफ 0.5 ml रैबिट और हॉर्स प्लाज्मा विथ और विदाउट एडिट्यूज। मतलब उसमें वो कल्चर आपको ट्रांसफर करना है, देन इंक्यूबेट इन वाटर बाथ एट 37 डिग्री सेल्सियस एंड एग्जामिन आफ्टर दैट इज एग्जामिन द ट्यूब्स एट 3 आवर्स एंड सब्सिक्वेंटली आफ्टर दी 24 आवर्स। मतलब इस तरह से आपको वो ट्यूब्स ऑब्जर्व करने की वेदर देर इज अ कोएगुलेशन इज टेकिंग प्लेस और नॉट। और ये कंफर्मेटरी टेस्ट हमें कब करनी है, अगर इस तरह की कॉलोनीज ये 3 न्यूट्रिएंट मीडिया पे आती है तो। अगर नहीं आती है तो हाँ वी कैन से दैट दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज नॉट कंटेमिनेटेड विथ स्टैफिलोकोका है। अगर आती है तो वहां पे हमें कोएगुलेस टेस्ट परफॉर्म करनी पड़ेगी इस तरह से। और जब इफ नो कोएगुलेशन ऑब्जर्व, मतलब अगर वहां पे कुछ भी कोएगुलेशन नहीं होता है तो हम क्या कह सकते हैं कि दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज नॉट कंटेमिनेटेड विथ स्टैफिलोकोका है। लेकिन अगर वहां पे कोएगुलेशन होता है तो हम कहेंगे दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज कंटेमिनेटेड कंटेमिनेटेड एंड दैट शुड बी और इट इज कंटेमिनेटेड विथ स्टैफिलोकोका है। ओके सो दिस इज द वन हियर। नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज हियर, सी द सेक्स्ट नेक्स्ट है, जस्ट 1 मिनट। ओके सी द थर्ड टेस्ट दैट इज डिटेक्शन फॉर स्पेसिफिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज सीडोमोनास एरोजेनोजा। ओके सो द सीडोमोनास एरोजेनोजा दिस इज ऑल्सो अ पैथोजेनिक बैक्टीरिया एंड इट कॉजेज द इन्फेक्शन इन द ह्यूमन बॉडी हियर। एंड बाय यूजिंग अगेन स्पेसिफिक और डिफरेंशियल मीडिया वी कैन डिटेक्ट द प्रेजेंस और अब्सेंस ऑफ दिस सीडोमोनास एरोजेनोजा इन द फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। ओके एंड व्हाई, सो व्हाट एवर द टेस्ट ऑर्गेनिज्म वी हैव कंसिडर्ड हियर दैट इज ई कोलाय, देन स्टैफिलोकोका, सीडोमोनास एंड व्हाई दिस ऑर्गेनिजम्स वी आर कंसिडर, बिकॉज मोस्टली दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स आर कंटेमिनेटेड विद दिस पैथोजेंस हियर एंड प्रेजेंस ऑफ एनी पैथोजेंस दैट इज नॉट यूजफुल वी कैन से, और इट इज हार्मफुल टू दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट हियर, एंड दैट्स वाई वी हैव टू डिटेक्ट द प्रेजेंस और अब्सेंस ऑफ ऑल दिस पैथोजेंस हियर इन द फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। सो वेन यू आर गोइंग टू डिटरमाइन दैट सीडोमोनास एरोजेनोजा इन द फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट, दैट इज अगेन यू हैव टू परफॉर्म द प्राइमरी टेस्ट। ओके सो यू विल टेक द प्री ट्रीटेड सैंपल, जो कि हमने जब हमने पहली टेस्ट वहां पे की थी डिटेक्शन ऑफ एर डिटर्मिनेशन ऑफ टोटल वाइबल काउंट, तो वो जो सैंपल हमने प्रिपेयर किया है या फिर वहां पे प्री ट्रीटमेंट देके तैयार किया है वही सैंपल हमें यहाँ भी यूज करना है, बिकॉज फ्रॉम द सेम सैंपल वी आर डिटेक्टिंग दैट सीडोमोनास एरोजेनोजा। ओके सो यू हैव टू टेक दैट सैंपल इन द स्टराइल स्क्रू कैप्ड जार और स्क्रू कैप्ड ट्यूब विच कंसिस्ट ऑफ 100 ml ऑफ द सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम। सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम में जो 100 ml हमने लिया है स्टराइल टेस्ट ट्यूब में या फिर स्टराइल कंटेनर में, तो उसमें वो सैंपल ऐड करके हमें इसे इंक्यूबेट करना है 35 to 37 डिग्री सेल्सियस पे फॉर 24 to 48 आवर्स। आफ्टर इंक्यूबेशन यू हैव टू ऑब्जर्व दी ग्रोथ। ओके इफ एनी ग्रोथ ऑब्जर्व, अगर वहां पे कुछ ग्रोथ होती है, टर्बिडिटी दिखती है, सो यू हैव टू सब कल्चर दैट पोर्शन ऑफ दैट मीडियम ऑन दी प्लेट विच कंसिस्ट ऑफ दी सेट्रीमाइड अगार, न्यूट्रिएंट अगार प्लेट, एंड दैट स्पेसिफिक मीडिया इज सेट्रीमाइड अगार पे हमें वहां पे स्ट्रिक करना है वही सैंपल जिसमें अगर कुछ टर्बिडिटी हमें दिखती है, कुछ ग्रोथ वहां पे हमें दिखती है। ओके तो वही सैंपल हमें सेट्रीमाइड अगार पे ट्रांसफर करना है, स्ट्रिक करना है, एंड वी हैव टू इनक्यूबेट दैट एट 35 to 37 डिग्री सेल्सियस फॉर 18 to 24 आवर्स। ओके नाउ अगेन आफ्टर इंक्यूबेशन अगर वहां पे कोई भी कॉलोनीज नहीं आती है तो दैट कंटेंस, सपोज इफ देर इज नन ऑफ द दैट प्लेट, अगर उसमें से कोई भी प्लेट कॉलोनीज नहीं दिखाती या फिर कोई ग्रोथ वहां पे नहीं आती है, सो अगेन दैट वी हैव टू वी कैन से दैट दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट इट डज नॉट कंसिस्ट ऑफ द एनी
pathogen. Okay, and so later on, if there is any growth is there, agar kuch growth wahan pe dikhti hai, to we have to perform the confirmatory test. Because so whatever that growth will appear on that media here, Cetrimid agar, maybe that is of Pseudomonas aeruginosa or that is of another bacteria. So to confirm that, whether that growth is of Pseudomonas, to confirm this, we have to again perform confirmatory test, and that can be performed by using oxidase test or by using the pigmentation test here. So how to perform this confirmatory test? कि जिसकी मदद से, जिसकी help से हम confirm कर सकते हैं कि जो भी growth यहाँ पे Cetrimid agar पे है तो ये Pseudomonas की है. So we have to streak that representative suspected colonies from that Cetrimid agar plate or Cetrimid agar medium on the agar surface of the Pseudomonas agar, which is a specific medium, and that is used for the detection of fluorescein, which is a pigment produced by the Pseudomonas, and at the same time that phycocyanin can be detected in the petri dishes on which you are growing that suspected colonies or that colonies which are appear in the primary test. Okay, so after that you have to invert that plates and incubate that media at 35 to plus minus 2 degrees Celsius for not less than 3 days. Okay, and after 3 days incubating at this temperature, you have to examine that surface of the that plates under the ultraviolet light. So what will happen if that colonies which appear on the primary test, if that colonies are of Pseudomonas, अगर वो कॉलोनी Pseudomonas की होती है तो वहां पे हमें Pseudomonas भी होती है, तो दैट कॉलोनीज और दैट बैक्टीरिया विल प्रोड्यूस द पिगमेंट हियर, एंड दैट पिगमेंट कैन बी फ्लोरोसेस व्हेन यू आर गोइंग टू एक्सपोज दैट प्लेट अंडर अल्ट्रावायलेट लाइट. अल्ट्रावायलेट लाइट को एक्सपोज करने के बाद वहां पे फ्लोरोसेंस दिखेगा आपको, एंड ऑकरेंस ऑफ दैट फ्लोरोसेंस इट इंडिकेट्स दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज कंटेमिनेटेड विद Pseudomonas aeruginosa. ओके, एंड अपॉन simultaneously what you have to do, you have to perform the oxidase test. So because this Pseudomonas aeruginosa, it is a oxidase positive, and therefore if that oxidase test occurs positive, again that indicates that pharmaceutical product consists of the Pseudomonas or Pseudomonas aeruginosa. So for that you have to transfer that colonies on that Cetrimid agar plates on the nutrient media, that is on the strips or on the filter paper disc, which are soaked in the that oxidase reagent, or which are impregnated with that oxidase reagent, that is nothing but the N or tetra N, we can say here tetramethyl 4 phenyl adenine. So this is the oxidase reagent here, or jo ki strips hai, jo ki filter paper disc hai, or that are soaked in this oxidase reagent. To wahan pe aapko with the help of wire loop you have to transfer that culture, or you have to transfer that colonies. And if there is a development of, if there is a development of a pink color, okay, agar ya fir if there is no development of pink color, or if it changes to the purple color, then that particular specimen, it indicates the absence of Pseudomonas aeruginosa. Ya fir pink color wahan pe develop hota hai, to we can say that that pathogen, that pharmaceutical product, it consists of the Pseudomonas aeruginosa, ya fir that oxidase test is positive. ओके, तो इस तरह से हमें वहां पे देखना पड़ता है कि पैथोजन वहां पे प्रेजेंट है या नहीं, तो वी कैन कंफर्म बाय यूजिंग दिस ऑक्सीडेस टेस्ट और बाय यूजिंग दिस पिगमेंट टेस्ट. ओके, तो ये हो गया मतलब कंफर्मेटरी टेस्ट फॉर द Pseudomonas aeruginosa. जस्ट वन मिनट, जस्ट सो इन दिस वे वी कैन कंफर्म हियर that pharmaceutical product consists of the Pseudomonas aeruginosa, and according to that you have to mention the result. Just one minute. Okay, see, this is the diagrammatic representation for the detection of Pseudomonas aeruginosa, how that can be detected. See, this is the pre-heated sample, that pre-treated sample, and it is taken in the fluid soybean casein digest medium, and
later on it is mixed and incubated at 37 degrees Celsius for 48 hours, then observe for growth after incubation. If growth is present, अगर वहाँ पे कुछ ग्रोथ आपको दिखती है तो you have to streak on the surface of setrimide agar medium. Okay, again incubate at 37 degrees Celsius for 24 hours. और वहाँ पे अगर कुछ greenish colonies आपको दिखती है तो आपको confirmatory test perform करनी पड़ेगी. That means you have to perform the oxidase test. And अगर वहाँ पे कुछ greenish colonies वहाँ पे नहीं दिखती है उस media पे, तो इसका मतलब है that sample or pharmaceutical product, it is free from Pseudomonas aeruginosa or it is not contaminated with Pseudomonas aeruginosa. लेकिन यहाँ पे growth आपको दिख रही है, green colonies आपको दिख रही है, तो इसके बाद हमें confirm करना पड़ेगा. And that's why we are going to perform the confirmatory test, and that is nothing but oxidase test and the pigment test here. तो इसमें से जो greenish colonies यहाँ पे आई है उसमें से हमें कुछ with the help of wire loop we have to take that culture and we have to streak on the colonies on that Pseudomonas agar medium. So that are for Pseudomonas agar medium that we are streaking here for the detection of that pigment or for the detection of that fluorescein here and phycocyanin. Pigment that we can call it as a pigment test here or pigmentation test. And after streaking on that Pseudomonas agar medium, you have to incubate that plates at 37 degrees Celsius for not less than 3 years. जो कि मैंने ऑलरेडी पहले एक्सप्लेन किया है, this is the diagrammatic representation. And after incubation, you have to examine under ultraviolet light. आपको ultraviolet light के अंदर observe करना है, okay? So if there is a fluorescence is there, okay? After observing under ultraviolet light, अगर वहाँ पे Pseudomonas agar पे आपको कुछ fluorescence दिखता है, येलोविश और दैट इज फ्लोरोसिन और ब्लू फ्लोरोसेंस दैट इज बिकॉज ऑफ फाइकोसायनिन, अगर इस तरह से फ्लोरोसेंस दिखता है तो दैट फ्लोरोसेंस इट इज द इंडिकेशन ऑफ प्रेजेंस ऑफ दैट Pseudomonas aeruginosa इन दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट और इन द सैंपल. ओके, एंड वही साइमल्टेनियसली हमें और एक टेस्ट करनी है, दैट इज नथिंग बट द ऑक्सीडेज टेस्ट. सो यू हैव टू टेक एड 2 to 3 ड्रॉप्स ऑफ दैट 1% ऑक्सीडेज रिएजेंट हियर. That is NNNN tetramethyl 1,4 phenylene diamine dihydrochloride, that filter paper disc or that strips which are impregnated or which are soaked in the oxidase reagent. और वहां पे culture transfer करने के बाद अगर वहां पे कुछ भी pink color develop नहीं होता है तो इसका मतलब है कि that particular pathogen is absent in the original pharmaceutical product or in that sample. तो इस तरह से ये टेस्ट मतलब Pseudomonas की जो टेस्ट है डिटेक्शन ऑफ फॉर द Pseudomonas aeruginosa दैट कैन बी परफॉर्म. सो द नेक्स्ट वन इज हियर डिटेक्शन ऑफ साल्मोनेला. ओके, अगेन वी नो दैट दिस साल्मोनेला इज ऑल्सो अ पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सो दैट सेम टेक्निक यू हैव टू यूज हियर. सो यू हैव टू ट्रांसफर that 1 ml of enrichment culture or that sample that pre-treated sample to 10 ml of the Rapaport Vassalidis Salmonella enrichment broth, and after transferring into this enrichment broth you have to incubate this sample along with that nutrient media at 30 to 35 degrees Celsius for 18 to 24 hours, and at the same time you have to subculture that on the xylolysine deoxycholate agar medium. Okay, that is XLD agar, xylolysine deoxycholate agar medium with the help of Nichrome-Meyer loop. And after performing this test, you have to incubate. And after मतलब incubation के बाद अगर इस तरह की colonies आपको वहाँ पे दिखती है अलग अलग nutrient media पे या फिर specific nutrient media पे और differential nutrient media पे, तो इसका मतलब है that pharmaceutical product consists of the pathogen और वहाँ पे pathogen present है. तो again that sample you have to take here, then that is primary test, then incubate at 37 degrees Celsius for 24 hours, then take 1 ml of enrichment culture plus 10 ml of selenite F broth. Okay, 10 ml selenite F broth आपको लेना है, and simultaneously 1 ml of enrichment culture plus 10 ml of tetrathionate bile brilliant green broth. मतलब दोनों पे आपको ये culture transfer करना है, incubate
एट 37 डिग्री सेल्सियस फॉर 48 आवर्स। इंक्यूबेशन के बाद अगर कुछ ग्रोथ वहां पे दिखती है आपको, तो यू हैव टू ट्रांसफर और यू हैव टू सब कल्चर दिस ग्रोथ ऑन एटलीस्ट टू ऑफ दी फोर न्यूट्रिएंट अगार मीडिया हियर। मतलब कम से कम दो न्यूट्रिएंट अगार मीडिया पे हमें वहां पे सब कल्चरिंग करना पड़ेगी। और यहाँ पे एक है बिस्मत सल्फाइट अगार, दैट इज BSA। उसके बाद ब्रिलियंट ग्रीन अगार, डीऑक्सीकोलेट सिट्रेट अगार एंड जाइलोज लाइसिन डीऑक्सीकोलेट अगार और XLDC और XLD अगार। ओके, नाउ अगेन कीप ऑल दीज प्लेट्स हियर, कीप ऑल दीज प्लेट्स फॉर इंक्यूबेशन एट 37 डिग्री सेल्सियस फॉर 24 आवर्स एंड आफ्टर इंक्यूबेशन ऑब्जर्व फॉर द ग्रोथ। उसके बाद 24 आवर्स के बाद आपको ऑब्जर्व करनी है। सो फॉर एग्जाम्पल इफ देर इज अ ब्लैक और ग्रीन कलर कॉलोनीज आर देयर ऑन दैट बिस्मत सल्फाइट अगार, अगर वहां पे इस तरह की कॉलोनीज होती है तो दैट मीन्स दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट कंसिस्ट ऑफ दी दिस पैथोजन हियर और इट कंसिस्ट ऑफ दी साल्मोनेला। अगर ब्रिलियंट ग्रीन अगार पे स्मॉल ट्रांसपेरेंट एंड कलरलेस और ओपेक कॉलोनीज वहां पे है पिंक और व्हाइट कलर की, तो दैट इज ऑल्सो दैट इंडिकेट्स और प्रेजेंस ऑफ सच कॉलोनीज इंडिकेट्स दैट पैथोजन कंसिस्ट ऑफ दी और दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट कंसिस्ट ऑफ दी दैट पैथोजन हियर और साल्मोनेला। ऑन डीऑक्सीकोलेट सिट्रेट अगार इफ देर इज अ ऑब्जर्वेशन ऑफ सच कलरलेस एंड ओपेक कॉलोनीज विथ और विदाउट ब्लैक सेंटर्स, सो दैट इंडिकेट्स दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट कंसिस्ट ऑफ दी साल्मोनेला। एंड ऑन XLD अगार इफ दैट कॉलोनीज आर रेड विथ और विदाउट ब्लैक सेंटर्स, सो वॉट इट इंडिकेट्स दैट इंडिकेट्स अगेन दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट कंसिस्ट ऑफ साल्मोनेला हियर। और ये चार में से कम दो मीडिया हम यहाँ पे मतलब यूज करने चाहिए व्हेन यू आर परफॉर्मिंग दिस डिटेक्शन ऑफ पैथो साल्मोनेला इन दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। सो इस तरह से अगर मतलब जब ग्रोथ आती है तो हम कंफर्म कह सकते हैं या फिर वी कैन से हियर दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज कंटेमिनेटेड विद दी साल्मोनेला ऑर्गेनिज्म हियर। एंड इफ नन ऑफ द कॉलोनीज कन्फर्म, अगर वहां पे कुछ भी कॉलोनीज नहीं आती है तो हम कहेंगे कि दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज नॉट कंटेमिनेटेड विथ साल्मोनेला। ओके, सो आफ्टर दैट यू हैव टू परफॉर्म दी कंफर्मेटरी टेस्ट और वी कैन परफॉर्म दी सेकेंडरी टेस्ट हियर कंफर्म करने के लिए। तो कंफर्म करने के लिए अगर हम सेकेंडरी टेस्ट करते हैं तो उस वक्त हमें सब कल्चरिंग करना पड़ेगा दैट कॉलोनीज विच शोज द पॉजिटिव कैरेक्टरिस्टिक्स। ओके, मतलब इस तरह की कॉलोनीज वहां पे कुछ दिखती है तो वही कॉलोनीज हम दैट वी हैव टू टेक फॉर द सेकेंडरी टेस्ट एंड दैट यू हैव टू ट्रांसफर इन टू ट्रिपल शुगर आयरन अगार इन दिस स्टैब ऑल्सो एंड इन द यूरिया ब्रॉथ ऑल्सो। ओके, एंड इफ देर इज अ अब्सेंस ऑफ एसिडिटी देन फॉर्मेशन ऑफ फॉर एग्जाम्पल फॉर्मेशन ऑफ एसिड एंड गैस आफ्टर दिस 37 डिग्री सेल्सियस ऑफ एंड 24 आवर्स ऑफ इंक्यूबेशन और अब्सेंस ऑफ रेड कलर, सो दैट इंडिकेट्स दैट पर्टिकुलर सैंपल और फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इट कंसिस्ट ऑफ द पैथोजन और दैट देर इज अ साल्मोनेला इज प्रेजेंट। सी दीज आर द समरी ऑफ रिजल्ट हियर, ऑल व्हाट दैट पैथोजन्स आर व्हिच यू हैव डिटेक्टेड हियर दैट इज समरी। सो फॉर इश्चिर्विषय कोलाय दिस वन ऑलरेडी वी आई हैव एक्सप्लेन दिस, देन फॉर स्टैफिलोकोकस ऑरियस दिस वन, ओके, येलो कलर विथ येलो जोन और वेगल जॉनसन्स मीडियम ब्लैक सराउंडेड बाय द येलो जोन। सो दीज आर द समरी ऑफ रिजल्ट ऑफ दैट फोर पैथोजेंस, दैट इज ई कोलाय, देन सेकंड वन इज हियर दैट इज स्टैफिलोकोकस ऑरियस, थर्ड वन इज द सीडोमोनास एरोजिनोजा दिस वन, देन एंड द फोर्थ वन इज हियर साल्मोनेला पैथोजेन हियर। सो अगर इस तरह से मतलब उनकी रिजल्ट आते हैं उस पर्टिकुलर कॉलोनीज पे या फिर अलग अलग न्यूट्रिएंट मीडिया पे, तो वी कैन से दैट दैट पर्टिकुलर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज कंटेमिनेटेड विथ दीज पैथोजेंस, डिफरेंट पैथोजेंस। ओके, तो ये हो गया दैट इज अबाउट दी डिटेक्शन ऑफ पैथोजेंस एंड दैट वाज द सेकंड पार्ट ऑफ दैट इज माइक्रोबियल लिमिट टेस्ट इज हियर दैट इज स्टरिलिटी टेस्टिंग। सो दैट माइक्रोबियल लिमिट टेस्ट इट वाज परफॉर्म ऑन द नॉन स्टेराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स, ओके, दैट इज बिफोर स्टरलाइजेशन ऑफ दैट प्रोडक्ट हियर, बट दिस स्टरिलिटी टेस्ट इट इज परफॉर्म ऑन दी स्टेराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। ओके, दैट स्टरिलिटी टेस्ट दैट इज एक्सप्लेन और दैट इज मेंशन इन द यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया 71।
So that chapter consists of the sterility test, and it is performed on the sterile pharmaceutical products here. And this process, that sterility, we know that that is the sterilization or sterility, that is nothing but the process of removing all viable microorganisms all viable forms of the microorganisms. And this sterility testing, what is the purpose here of this sterility testing? So that sterility testing, it is designed to demonstrate the presence or absence of viable microorganisms in biological products or parent tellers which are used for the human or for the treatment here. So on that product, that test is performed, or that sterility test is performed. So that's why that sterility test is a test that critically assesses whether a sterilized pharmaceutical product is free from contaminating microorganisms. Okay, so as I told in the previous slide, that this sterility test, it is performed on the sterile pharmaceutical product. Okay, so in the definition here also, that is mentioned. So this test, it is a test which assesses or which determines whether the sterile pharmaceutical product is free from any contaminating microorganisms. So after performing that sterilization of that pharmaceutical product, now we can say that pharmaceutical product as a sterile pharmaceutical product. Okay, उसे हम क्या कहेंगे? Sterile pharmaceutical product कहेंगे. और ये sterile pharmaceutical product contaminated है या फिर ये contamination free है. So that is detected or that is determined in this sterility testing technique. Okay, and according to the Indian Pharmacopoeia also, that sterility tests are specifically intended or used for testing of the absence of viable forms of microorganisms in or on the pharmacopoeial preparations. According to the that Indian Pharmacopoeia also, sterility test kya hai? So the main purpose of that sterility test is to test or to detect the absence of viable forms of the microorganisms. मतलब जो भी pharmacopoeial preparations है, जो भी pharmaceutical products है, उसमें viable microorganisms present है या absent है, तो उसी को हम क्या कहते हैं? Sterility test कहते हैं या sterility testing कहते हैं. ओके, तो क्यों हमें परफॉर्म क्यों करनी है? सो व्हाई वी आर गोइंग टू परफॉर्म दैट स्टरिलिटी टेस्टिंग ऑन दिस स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट. ओके, सो दिस स्टरिलिटी टेस्टिंग ऑफ स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट, इट इज द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस. ओके, GMP. सो ये एक प्रोटोकॉल है, ये गाइडलाइन है कि जब भी कोई मतलब फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट कंपनी में मैन्युफैक्चर होता है, तैयार होता है, उस पे उसका स्टरलाइजेशन तो होता ही है बिफोर पैकिंग. लेकिन ये ऐसा नहीं होता कि चलो स्टरलाइजेशन हो गया प्रोडक्ट का तो डायरेक्टली वी कैन पैक. तो बिफोर पैकिंग देयर इज अ स्टरिलिटी टेस्ट इज परफॉर्म. क्योंकि जैसे कि हम लेबोरेटरी में नहीं करते, वैसे अगर जब हम प्रैक्टिकल हमारा करते, व्हेन वी आर गोइंग टू परफॉर्म दैट प्रैक्टिकल, एंड फॉर एग्जांपल सपोज वी हैव स्टरलाइज्ड दैट मीडिया बाय यूजिंग ऑटोक्लेविंग, एंड सपोज that sterilized nutrient media we want to use tomorrow, for example. So at that time, what we do generally, we keep that media in the refrigerator. Okay, hum freeze mein rakh dete hain media ko, aur second day jab hame usse matlab uska kaam hota hai ya fir hame kuch practical perform karna padta hai, so we take that nutrient media, we melt it and we directly use that media. To lekin hum ye confirm nahi karte ki is media ko humne sterile kiya hai autoclave mein, to really that मीडिया इज स्टरलाइज और नॉट. अगर हम वही मीडिया इंक्यूबेटर में रख देते हैं तो दूसरे दिन हमें पता चल जाएगा कि अगर उसमें कुछ ग्रोथ आती है तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि जो भी हमने ऑटोक्लिंग किया है वो ऑटोक्लिंग वहां पे प्रॉपरली नहीं हुआ है. क्योंकि अगर स्टरलाइजेशन हम कर रहे हैं ऑटोक्लिंग में और मीडिया जब हम इंक्यूबेशन के लिए रख रहे हैं, मतलब 37 डिग्री सेल्सियस पे रख रहे हैं, तो दूसरे दिन अगर हम मीडिया को देख रहे हैं तो इनोकुलेट तो हमने कुछ भी नहीं किया उसमें, जस्ट ऑटोक्लेव से निकाला और उसे इंक्यूबेटर में रख दिया. अगर दूसरे दिन वहां पे कुछ ग्रोथ आती है तो दैट क्लियरली इंडिकेट्स दैट ऑटोक्लेविंग इज नॉट प्रॉपरली डन. अगर ये अच्छी तरह से ऑटोक्लेविंग होता, प्रॉपरली ऑटोक्लेविंग होता, तो इवन दो कीपिंग दैट न्यूट्रिएंट मीडिया इन इंक्यूबेटर, इट डज नॉट अलाउ द ग्रोथ ऑफ एनी बैक्टीरिया. लेकिन अगर उस पर वहां पर आपको ग्रोथ दिखती है तो इसका मतलब है दैट न्यूट्रिएंट मीडिया इज नॉट प्रॉपरली ऑटोक्लेव्ड. तो इसे हम क्या कहते हैं?
दैट इज कॉल्ड एज द वैलिडेशन ऑफ द स्टरलाइजेशन प्रोसेस. तो अगर आप स्टरलिटी टेस्टिंग करते हैं तो इसे हम क्या कहेंगे, मतलब वी आर परफॉर्मिंग दैट और वी आर डूइंग द वैलिडेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टरलाइजेशन प्रोसेस. और जो एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे बताया ऑटोक्लेविंग का वैलिडेशन आप कर रहे हैं. और इंडस्ट्री में वैलिडेशन बहुत जरूरी है. फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जब आप जाते हो तो स्पेशल अगर आप कुछ ऐड देखते होंगे जो जॉब प्रोफाइल में मेंशन किया होता है या फिर ऐड में मेंशन किया होता है कि कैलिब्रेशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट का नॉलेज उसे होना चाहिए, वैलिडेशन ऑफ प्रोसीजर्स या फिर वैलिडेशन ऑफ सम टेक्निक्स का नॉलेज उसे होना चाहिए, तो इसका मतलब है कि वैलिडेशन किस तरह से करते हैं. स्टरलाइजेशन प्रोसेस का वैलिडेशन अगर हम देखते हैं तो सिंपल टेक्निक है कि हम उस न्यूट्रिएंट मीडिया को जो हमने ऑटोक्लेव में स्टराइल किया है उस न्यूट्रिएंट मीडिया को हम इनक्यूबेटर में रख दें 24 आवर्स के लिए. अगर दूसरे दिन उसे उस पर कुछ ग्रोथ आती है तो इसका मतलब है कि जो हमने ऑटोक्लेविंग प्रोसीजर यहाँ पे यूज की है ये प्रॉपरली यूज नहीं की, मतलब प्रॉपर नहीं हुई है. अगर होती तो वहां पे कुछ भी ग्रोथ नहीं दिखती. तो दैट इज नथिंग बट दैट स्टरलिटी टेस्टिंग कैन बी परफॉर्म टू चेक द वैलिडिटी ऑफ स्टरलाइजेशन प्रोसेस. तो इसी तरह से फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट जब आप मैन्युफैक्चर होने के बाद उसका स्टरलाइजेशन करते हो, उसको मतलब स्टरलाइज करते हो, तो फिर से आपको वैलिडेट करना पड़ता है कि जो भी प्रोसेस आपने फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट को स्टरलाइज करने के लिए यूज की है ये प्रॉपरली सच में उसका स्टरलाइजेशन हुआ है या फिर कंटेमिनेशन अभी भी उसमें बाकी है. तो ये चेक करने के लिए हमें वहां पे स्टरलिटी टेस्टिंग परफॉर्म करनी पड़ती है. ओके, सो दैट इज नथिंग बट फॉर द वैलिडेशन ऑफ स्टरलाइजेशन प्रोसेस. ये एक रीजन है व्हाई वी आर गोइंग टू परफॉर्म दैट स्टरलिटी टेस्टिंग. फर्स्ट रीजन कौन सा है कि दैट स्टरलिटी टेस्टिंग ऑफ एनी स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इट इज द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस. ओके, और गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर्स. तो इसीलिए वो गाइडलाइंस हमें फॉलो करनी पड़ती है. दैट्स व्हाई वी आर टू परफॉर्म दैट स्टरलिटी टेस्टिंग. एंड थर्ड जो रीजन है, पर्पज है ऑफ दिस स्टरलिटी टेस्टिंग, दैट इज टू चेक द प्रेजेंस ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इन द प्रिपरेशन विच आर स्टराइल. जो भी फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन है, जो भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स वहां पे आपने तैयार किए हैं या फिर स्टराइल है, तो ये भी हमें देखना पड़ता है कि उसमें कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है क्या. ओके, एंड लास्ट पर्पज इज हियर, दैट इज टू प्रिवेंट द इश्यू ऑफ कंटेमिनेटेड प्रोडक्ट्स इन द मार्केट. अगर जो ड्रग्स, जो मेडिसिन आप डिसीज को क्यूर करने के लिए भेज रहे हो मार्केट में, वही प्रोडक्ट, वही फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट अगर कंटेमिनेटेड है तो डेफिनेटली एक साइड तो एक तो डिसीज वहां पे मतलब ठीक हो जाएगा, वो पेशेंट रिकवर हो जाएगा, लेकिन अगर ये प्रोडक्ट कंटेमिनेटेड है तो दैट विल ऐड द पैथोजेंस इन द पेशेंट्स बॉडी. ओके, एंड दैट्स व्हाई अगर कुछ ऐसा इशू वहां पे होता है तो दैट कंपनी हैज टू रिकॉल ऑल दैट प्रोडक्ट्स और ऑल दैट बैचेस फ्रॉम द मार्केट. जैसे कि अगर कुछ गाड़ी में बिगाड़ होता है या कि इंजन बिगाड़ होता है, कुछ प्रॉब्लम होता है, तो जो जितने भी गाड़ियां मतलब मार्केट में बेची है पर्टिकुलर कंपनी ने, तो वो सभी की सभी गाड़ियां वहां पे वापस ली जाती है. तो उसी तरह से ये फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट का भी इश्यू वहां पे हो सकता है. एंड टू अवॉइड दिस इश्यू, टू प्रिवेंट दिस इश्यू, यू हैव टू परफॉर्म स्टरलिटी टेस्टिंग ऑन द फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट. ओके, सो इस तरह से ये, नाउ ऑन विच प्रोडक्ट और ऑन विच फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट दैट स्टरलिटी टेस्टिंग इज परफॉर्म. कौन से फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स पे स्टरलिटी टेस्टिंग वहां पे परफॉर्म की जाती है, इज परफॉर्म. एंड दैट इंक्लूड्स इंजेक्शंस, इम्प्लांट्स, सिरिंजेस, देन ऑफ्थेल्मिक प्रिपरेशंस, ऑइंटमेंट्स और क्रीम्स, बैंडेजेस, सर्जिकल ड्रेसिंग्स एज वेल एज डिवाइसेस एंड द नीडल्स. सो ऑल दिस फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स दे हैव टू फॉलो द स्टरलिटी टेस्टिंग और ऑन दिस प्रोडक्ट दैट स्टरलिटी टेस्टिंग इज परफॉर्म. सो वॉट इज द प्रिंसिपल हियर? So if microorganisms are present in the sample and when you are growing that, inoculating that particular media here with that pharmaceutical product or with that sample, so that nutrient media, they will provide the different types of nutrients to the microorganisms if they are present in that pharmaceutical product. And by utilizing that nutrients or that favorable conditions, that may be temperature, that may be pH, or that may be the nutrients. So these microorganisms, they will grow and their presence can be detected by the turbidity in the original clear nutrient media. तो original clear nutrient media पे अगर microorganisms कुछ present है pharmaceutical product में even after sterilization, okay?
So that microorganisms will utilize that nutrients and they will grow. And the growth of that microorganisms, it is indicated by turbidity. And the interpretation of that result or that test, it is based on the assumption that the contents of every container, okay? क्योंकि बैच में अगर बहुत सारे कंटेनर्स है, बहुत सारे फॉर एग्जांपल इंजेक्शन फाइल्स है, तो सभी के सम वहां पे हम सैंपल नहीं लेते, तो रैंडमली कुछ कंटेनर्स, कुछ वायल्स वहां पे सिलेक्ट किए जाते हैं एंड उस पर टेस्ट परफॉर्म करने के बाद फिर एक प्रोबेबिलिटी यहाँ पे ये ले जाती है कि दैट पर्टिकुलर बैच इज नॉट स्टराइल और इट इज कंटेमिनेटेड, और फिर वो बैच वहां पे कैंसिल होती है. अगर जो भी सैंपल वहां से लिया जाता है उस पर्टिकुलर बैच में से, अगर उसमें किसी में कोई भी पैथोजेंस या फिर कोई माइक्रो ऑर्गेनिजम्स डिटेक्ट नहीं होते, तो हम कह सकते हैं वहां पे कि दैट पर्टिकुलर बैच पासेस दी स्टरिलिटी टेस्टिंग. दैट पर्टिकुलर बैच मतलब यहाँ पे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट की वो बैच, जैसे कि आपने कई बार देखा होगा कि फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स पे या फिर कोई भी जो प्रोडक्ट्स है मार्केट में, उसमें लिखा होता है बैच का नंबर वगैरह या फिर डेट वगैरह लिखा होता है. तो अगर कुछ कंटेमिनेशन वहां पे नहीं दिखता है स्टरिलिटी टेस्टिंग परफॉर्म करने के बाद, तो दैट मींस वी कैन से हियर दैट पर्टिकुलर बैच ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट पासेस द स्टरिलिटी टेस्टिंग, और फिर वहां पे पैकिंग वगैरह या फिर मतलब वैलिड कह सकते हैं हम, या और बाद में फिर वो मार्केट में बेच सकती है कंपनी. ओके, सो दैट इज द, अभी सैंपल लेना है तो जैसे अभी यहाँ पे मैंने बताया कि अगर बहुत सारे कंटेनर्स वहां पे है एक बैच में, सपोज 10,000 कंटेनर्स है, तो दैट स्टरिलिटी टेस्टिंग इज नॉट परफॉर्म ऑन ऑल दी सैंपल्स. मतलब 10,000 हर एक कंटेनर से कुछ सैंपल लेके वहां पे टेस्ट परफॉर्म नहीं की जाती, तो रैंडमली कुछ अकॉर्डिंग टू दैट बैच दैट सैंपल्स और दैट कंटेनर्स और दैट वायल्स आर सिलेक्टेड एंड देन दैट स्टरिलिटी टेस्टिंग इज परफॉर्म. तो किस तरह से लिए जाते हैं, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे हैं, या फिर प्रोडक्ट के अकॉर्डिंगली कितना सैंपल वहां पे लेते हैं या फिर लिया जा सकता है, ये इसका चार्ट है, ये टेबल है. तो फॉर एग्जांपल अगर टाइप ऑफ प्रोडक्ट अगर हम देखेंगे यहाँ पे इंजेक्टेबल्स है, फार्मास्यूटिकल इंजेक्टेबल्स, मेडिकल डिवाइसेस या फिर ऑप्थाल्मिक प्रोडक्ट्स है, और अदर नॉन इंजेक्टेबल्स है विच आर प्रेजेंट इन द सिंगल डोज कंटेनर्स, जैसे भी कुछ जो मेडिकल्स होते हैं या फिर मेडिसिन होते हैं, दीज आर अवेलेबल इन द सिंगल डोज. ओके, मतलब एक बार वो डोज हमें लेना पड़ता है, लेकिन जो कफ सिरप होते हैं या फिर कुछ टॉनिक होते हैं, तो ये तो मल्टीपल डोज होते हैं, मतलब एक दिन का हमारा कफ सिरप नहीं रहता, तो ये हमें 5 दिन भी लेना पड़ता है, ये हमें 10 दिन भी लेना पड़ता है. तो उसके लिए एक अलग टेस्ट है, मतलब अगर वो फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट मल्टीपल डोसेस में है, जैसे कि कफ सिरप है, ओके, तो उसके लिए अलग टेस्ट है. तो दैट वी विल सी लेटर ऑन इफेक्टिवनेस ऑफ एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस और दैट प्रिजर्वेटिव. ओके, तो अगर ये प्रोडक्ट वहां पे है इंजेक्टेबल्स या फिर मेडिकल डिवाइसेस ऑप्थाल्मिक, तो नंबर ऑफ एटम्स इन अ बैच, जो बैच है मतलब एक फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्ट की बैच जो है, इफ इट इज नॉट मोर देन 100, मतलब उस पर्टिकुलर बैच में अगर 100 से ज्यादा वायल्स या फिर कंटेनर्स नहीं है, तो सैंपल हमें कितना लेना पड़ता है, उसमें से वी हैव टू टेक सैंपल 10% ऑफ बैच. 10% ऑफ बैच मतलब और 4 कंटेनर्स फॉर एग्जाम्पल, एंड विच इज विच एवर इज द ग्रेटर. सपोज अभी ये कंसिडर करो कि 100 कंटेनर्स उसमें है एक बैच में और 100 वायल्स है, तो उसमें अगर हमें ये स्टरिलिटी टेस्टिंग परफॉर्म करनी है, तो सैंपल हमें कितना लेना है, 100 में से 100 लेने है क्या, नहीं, तो उसमें से हमें कितना लेना है, 10% ऑफ दैट पर्टिकुलर बैच लेना है. 10% मतलब कितने वायल्स हमें लेने पड़ेंगे, 10 वायल्स या 10 कंटेनर्स हमें लेने पड़ेंगे, क्योंकि दैट 10% ऑफ दैट 100 इट इज इक्वल टू 10. या फिर 4 कंटेनर्स हम ले सकते हैं, लेकिन दोनों में से जो ज्यादा है, जो ग्रेटर है, वो हमें लेना पड़ेगा. तो अगर 100 कंटेनर्स वहां पे है, तो 10% अगर हम कंसिडर करेंगे, तो 10 वायल्स हमें वहां पे एज अ सैंपल करके लेना पड़ेगा फॉर स्टरिलिटी टेस्टिंग. या फिर हम 4 भी ले सकते हैं, लेकिन 10 एंड 4 में से ज्यादा कौन सा है, 10 ये ज्यादा है, दिस इज ग्रेटर, सो दैट्स व्हाई वी विल टेक 10 सैंपल्स और 10 कंटेनर्स फॉर दैट स्टरिलिटी टेस्टिंग. ओके, या फिर अगर सपोज बैच साइज जो है ये अगर 101 से 500 तक है, ओके, मतलब बैच साइज अगर
चलो 101 एक बैच में 101 वहां पे वायल्स मैन्युफैक्चर किए गए हैं, या फिर 500 तक मैन्युफैक्चर किए गए हैं, तो उस वक्त हम कितने लेंगे? यहाँ पे 10 कंटेनर्स ले लेंगे। मतलब रैंडमली हमें वहां से 10 कंटेनर सिलेक्ट करने हैं, और अगर वही बैच इफ दैट कंसिस्ट ऑफ मोर देन 500 कंटेनर्स, ओके 500 वायल्स अगर वहां पे प्रेजेंट है, तो एट दैट टाइम वी हैव टू टेक 2% ऑफ द बैच। 500 में से 2% मतलब कितना? दैट इज 10 कंटेनर्स, ओके 2% मतलब 10 कंटेनर्स, या फिर 20 कंटेनर्स, विच एवर इज द लेसर, जो कम है वो हम ले लेंगे। तो 10 500 में से 2% अगर हम कंसिडर करेंगे, तो 10 जो वायल्स रहेंगे, जो 10 जो कंटेनर्स रहेंगे वो वहां पे कम है, तो इसीलिए दैट वी विल चूज एज अ सैंपल ईयर और एज अ सैंपल फॉर दैट स्टेरिलिटी टेस्टिंग। अगर वहां पे कुछ ऑप्थेल्मिक, ये सी दिस इज अनदर टाइप ऑफ प्रोडक्ट, ऑप्थेल्मिक और अदर नॉन इंजेक्टेबल फार्मास्यूटिकल्स और मेडिकल डिवाइसेस विच आर नॉट इन अ सिंगल डोज कंटेनर्स, ओके नॉट इन अ सिंगल डोज कंटेनर्स, और वो बैच अगर नॉट मोर देन 200, मतलब 200 से कम कंटेनर्स की अगर वो बैच है, तो हमें सैंपल वहां पे कितने लेने हैं? 5% पर बैच और 2 कंटेनर्स, ओके 5% मतलब 10 हमें लेने पड़ेंगे, या फिर 2 कंटेनर्स हम वहां पे ले सकते हैं, लेकिन ये भी हमें ध्यान में रखना है विच एवर इज द ग्रेटर, ओके मतलब इस बैच में से अगर सपोज दैट बैच इज ऑफ मोर देन 200 कंटेनर्स, बैच में जो कंटेनर से जो वायल्स है फॉर एग्जाम्पल ये, या फिर जो डोस है, तो ये 200 से ज्यादा है, तो उस वक्त हमें कितने सैंपल वहां पे लेने पड़ेंगे, कितने कंटेनर्स लेने पड़ेंगे? 10 कंटेनर्स, ओके इस तरह से, या फिर बल्क सॉलिड प्रोडक्ट उसके बाद इस तरह से यहां पे लेना पड़ेगा, ओके ये टेबुलर फॉर्मेट में जो दिया है वो, या फिर बल्क पैकेजेस ऑफ एंटीबायोटिक्स, सपोज दैट बैच साइज कंसिस्ट ऑफ लेस देन 5 ग्राम, मतलब जो कंटेनर जो है एंटीबायोटिक्स का, और उसमें सैंपल अगर 5 ग्राम्स के कम है एंटीबायोटिक पाउडर फॉर्म में, ओके बल्क पाउडर फॉर्म में, तो हमें कितने कंटेनर सिलेक्ट करने पड़ेंगे? 20 कंटेनर्स, एंड इफ इट इज दैट एंटीबायोटिक इज ग्रेटर देन और इक्वल टू 5 ग्राम, 5 ग्राम या उससे ज्यादा है, तो उस बैच में से हमें कितने कंटेनर्स लेने पड़ेंगे स्टेरिलिटी टेस्टिंग के लिए? 6 कंटेनर्स लेने पड़ेंगे। देन सॉलिड मेडिकल डिवाइसेस इस तरह से, नॉट मोर देन 100, 10% ऑफ बैच और 4 यूनिट्स, या फिर 101 से 500 की बैच है, तो 10 कंटेनर्स वहां पे हमें सिलेक्ट करने पड़ेंगे रैंडमली, या फिर मोर देन 500 है तो 2% ऑफ बैच और 20 यूनिट्स वहां पे हमें एज अ सैंपल करके लेना पड़ेगा, ओके ये अनदर वन इज यर लिक्विड्स, देन एंटीबायोटिक लिक्विड्स, ओके या फिर अदर प्रिपरेशंस विच आर सॉल्युबल इन वाटर और विच आर सॉल्युबल इन आइसोप्रोपिल मेरिस्टेट, या फिर सॉलिड्स है, या फिर सॉलिड मेडिकल डिवाइसेस है, वन और मोर ड्रेसिंग्स है फॉर एग्जाम्पल, तो सैंपल हमें कितना पड़ेगा, मतलब लेना पड़ेगा यहाँ पे 100 ml, वन और मोर डिवाइसेस, सो दैट वन होल डिवाइस यू हैव टू टेक, ओके तो इस तरह से ये जो टेबुलर फॉर्मेट में दिया है उस तरह से वो, अगर क्वांटिटी का क्वांटिटी जो रहेगी ये इस तरह से होती है, तो अकॉर्डिंगली हमें यहाँ पे सैंपल लेना पड़ता है, जैसे कि यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल सॉलिड फॉर्म है, ओके और सपोज दैट क्वांटिटी ऑफ प्रोडक्ट इन यूनिट, सपोज इट इज 300 mg to 5 g, 300 mg से 5 g तक अगर प्रोडक्ट वहां पे प्रेजेंट है कंटेनर में, तो वहां पे हमें कितना सैंपल लेना पड़ेगा? 150 mg लेना पड़ेगा, ओके एंड देन वी कैन परफॉर्म द स्टरिलिटी टेस्टिंग। ये सेम है पेरेंटल प्रिपरेशन, नॉट मोर देन 100 कंटेनर्स, तो इस तरह से ये 10% और 4 कंटेनर्स, मतलब यही यहाँ पे जो बताया मैंने दैट इज द सेम हियर, बट दिस इज अकॉर्डिंग टू द आईपी और इंडियन फार्माकोपिया, सेम ऑप्थेल्मिक के लिए, पेरेंटल प्रिपरेशन के लिए, सर्जिकल ड्रेसिंग्स और डिवाइसेस के लिए, अगर कैटगट, सर्जिकल सीचर्स, स्टेराइल मेडिकल डिवाइसेस, सो नॉट मोर देन 100 पैकेजेस है तो 10% लेना पड़ेगा, या फिर 4 पैकेज लेने पड़ेंगे, ओके बल्क सॉलिड से अप टू 4 कंटेनर्स, अगर मतलब आपकी बैच का साइज अगर 4 कंटेनर्स है, अप टू 4 कंटेनर्स, तो उस वक्त हमें मतलब 4 कंटेनर्स तक है, तो ईच कंटेनर यू हैव टू टेक एज अ सैंपल फॉर दिस स्टरिलिटी टेस्टिंग, मोर देन 4 कंटेनर्स है बट नॉट मोर देन 50 कंटेनर्स, ओके तो
मतलब 4 कंटेनर से ज्यादा वो बैच है फॉर मैन्युफैक्चरिंग बैच, लेकिन नॉट मोर देन 50 कंटेनर्स है, तो उस वक्त हमें सैंपल कितने कंटेनर्स कितने लेने पड़ेंगे, 20% कंटेनर्स लेने पड़ेंगे या फिर 4 कंटेनर्स लेने पड़ेंगे। इस तरह से ये सेम है अकॉर्डिंग टू द आईपी और इंडियन फार्माकोपिया, वही फॉर लिक्विड्स, एंटीबायोटिक लिक्विड्स, देन सॉलिड्स, देन वेटरनरी यूज। तो इसके अकॉर्डिंगली मतलब प्रोडक्ट के अकॉर्डिंगली यहाँ पे हमें लेना पड़ता है या फिर वो सैंपल वहां पे लेना पड़ता है। ओके, एम आई ऑडिबल ना? ओके ओके, थैंक यू। सी अगेन हियर, मिनिमम नंबर ऑफ एटम्स टू बी टेस्टेड अगेन अकॉर्डिंग टू द प्रोडक्ट्स हियर। सो दीज आर द प्रोडक्ट्स हियर इन वन कॉलम एंड हियर दैट मिनिमम नंबर ऑफ दैट कंटेनर्स और एटम्स दैट कैन बी सिलेक्टेड फॉर द स्टरिलिटी टेस्टिंग हियर। अगेन सपोज द बैच साइज इज फॉर एग्जाम्पल नॉट मोर देन 100 कंटेनर्स, तो उस वक्त हमें कितने कंटेनर्स लेने पड़ेंगे, 10%। 10% मतलब 10 कंटेनर्स हमें रैंडमली सिलेक्ट करने पड़ेंगे उस बैच में से जो कि हमें वहां पे सैंपल करके लेना है, और यहाँ पे मोर देन 100 बट नॉट मोर देन 500। इतनी अगर बैच साइज होती है मैन्युफैक्चरिंग में तो 10 कंटेनर्स हमें वहां पे लेने पड़ेंगे। तो इस तरह से ये सेम है, बल्क सॉलिड प्रोडक्ट्स, फार्मेसी बल्क पैकेजेस और एंटीबायोटिक्स ग्रेटर देन 5 ग्राम, मतलब उस कंटेनर में अगर 5 ग्राम से ज्यादा एंटीबायोटिक पाउडर वहां पे होती है तो देन वी हैव टू सिलेक्ट 6 कंटेनर्स हियर इन दिस वे। अगेन दैट इज द सेम हियर, सेम है अकॉर्डिंग टू द यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया एंड दैट इज सिमिलर टू और सेम एज पर द इंडियन फार्माकोपिया। सो मतलब सेम जो उन्होंने गाइडलाइंस दी है, इंडियन फार्माकोपिया, ब्रिटिश फार्माकोपिया और दिस यूएसपी, दैट इज नियरली सेम। सो हाउ दैट और विच आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ मीडिया आर यूज फॉर दिस स्टरिलिटी टेस्टिंग। अभी कौन से न्यूट्रिएंट मीडिया यहाँ पे यूज किया जाते हैं, सो दैट कल्चर मीडिया फॉर स्टरिलिटी टेस्ट, सो दैट मस्ट दैट शुड बी और दैट मस्ट इनिशिएट और मेंटेन द ग्रोथ ऑफ दैट स्मॉल नंबर ऑफ एरोबिक एज वेल एज अनएरोबिक बैक्टीरिया इंक्लूडिंग द एंडोस्पोर्स। मतलब न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट मीडिया आपको ऐसे सिलेक्ट करना पड़ेगा या यूज करना पड़ेगा जो कि अगर उस पर्टिकुलर पैथोजन अगर स्मॉल नंबर में भी अगर उसमें कुछ प्रेजेंट है स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट में या सैंपल में, तो भी इस न्यूट्रिएंट मीडिया में या मीडिया ने उस बैक्टीरिया की, उस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ वहां पे प्रमोट करनी चाहिए, वहां पे इनिशिएट करनी चाहिए। ओके, देन दैट न्यूट्रिएंट मीडिया मस्ट हैव द सफिशियंट मॉइस्चर, प्रॉपर पीएच और ऑप्टिमम पीएच वी कैन से हियर, और एडिक्वेट न्यूट्रिएंट्स। एट दैट टाइम ओनली दे कैन सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इफ एनी माइक्रो ऑर्गेनिज्म इज प्रेजेंट इन दैट स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। देन सी दीज आर द क्लासिफिकेशन ऑफ न्यूट्रिएंट मीडिया विच इज यूजफुल फॉर द स्टरिलिटी टेस्टिंग। फॉर एग्जाम्पल फॉर डिटेक्शन ऑफ एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दैट पेप्टन ब्रॉथ इज यूज एंड ग्लूकोज पेप्टन ब्रॉथ इज यूज। फॉर डिटेक्शन ऑफ अनएरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दैट कुक्ड मीट न्यूट्रिएंट मीडियम इज यूज, सेमी फ्लूइड मीट मीडियम इज यूज और लिवर ब्रॉथ इज यूज्ड। देन फॉर अगेन अनदर न्यूट्रिएंट मीडिया इज हियर फॉर एरोबिक एंड अनएरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। फॉर एग्जाम्पल दैट फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडिया और एफ टी जी, देन थायोग्लाइकोलेट ब्रॉथ, देन कॉर्न स्टिप लिकर और सोडियम थायोग्लाइकोलेट मीडियम, देन सेमी फ्लूइड हाइड्रोसल्फाइट मीडियम, एंड फॉर डिटेक्शन ऑफ अनएरोबिक एंड लोअर फंजाई सो देर इज अ यूज ऑफ सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम और देर इज अ यूज ऑफ सॉप्रॉड्स फ्लूइड मीडियम फॉर द फंजाई और फॉर एरोबिक फंजाई हियर। ओके, फंगल डिटेक्शन, सी दीज आर द कंपोजिशन ऑफ दैट फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम एंड इट्स फंक्शन इन दैट न्यूट्रिएंट मीडिया। एल सिस्टीन वहां पे प्रेजेंट है फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम में, क्वांटिटी जो है या फिर प्रोपोर्शन जो है वो 0.5 ग्राम है एंड इट इज अ एंटीऑक्सीडेंट। इट कंसिस्ट ऑफ सोडियम क्लोराइड, दिस इज द कंपोजिशन ऑफ फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम। डेक्सट्रोज इज देयर, ग्रेन्युलर अगार इज देयर, ईस्ट एक्सट्रैक्ट इज देयर, पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ केजिन इज देयर, सोडियम थायोग्लाइकोलेट इज देयर, थायोग्लाइकोलिक एसिड इज देयर, रेसा ज्यूरिन इज देयर एंड दैट वाटर क्वांटिटी इज हियर 1 लीटर और 100 ml 1000 ml। ओके, सो दिस इज द कंपोजिशन एंड द फंक्शन एंड द क्वांटिटी ऑफ दैट इंडिविजुअल कंपोनेंट। बट एज आई टोल्ड इन यस्टरडेज लेक्चर, नाउ देर आर सो मेनी डिहाइड्रेटेड मीडिया आर अवेलेबल इन द मार्केट एंड जनरली दैट आर मोर फिजिबल टू यूज हियर।
ओके, दिस इज द कंपोजिशन ऑफ सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम. ओके, इट डज नॉट कंसिस्ट ऑफ, इट इज अ लिक्विड मीडियम और ब्रॉथ, वी कैन से दैट्स वाई दैट इज अल्टरनेटिव थायोग्लाइकोलेट मीडियम विच कंसिस्ट ऑफ और विच देर इज ऑप्शन ऑफ अगार, द रिमेनिंग कंपोजिशन इज द सेम हियर. ओके, दिस इज द अल्टरनेटिव एंड दिस इज द दिस वन इज द कंपोजिशन ऑफ सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम. ओके, पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ केजिन, पैनक्रेटिक डाइजेस्ट ऑफ सोयाबीन मील, सोडियम क्लोराइड, डायबेसिक पोटेशियम फॉस्फेट और डिस्टिल वाटर, एंड दैट इज फॉर दी सुटेबल फॉर कल्चरिंग ऑफ द फंजाई एज वेल एज एरोबिक बैक्टीरिया. सो नाउ एक्चुअल स्टार्टिंग ऑफ द दिस स्टरलिटी टेस्टिंग, स्टरलिटी टेस्टिंग परफॉर्म करने से पहले आपको कुछ टेस्ट यहाँ पे परफॉर्म करनी पड़ती है न्यूट्रिएंट मीडिया पे, एंड दैट इज नथिंग बट द बिफोर यूजिंग और बिफोर एक्चुअल टेस्ट यू हैव टू मेक श्योर दैट दैट मीडिया शुड बी स्टराइल. ओके, मीडिया स्टराइल होना चाहिए एंड दैट मीडिया सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. और जब ये परफॉर्म आप करते हो स्टरलिटी टेस्टिंग, तो न्यूट्रिएंट मीडिया तो वहां पे वैसे मतलब परचेस किए जाते हैं कि दैट आर यूजफुल फॉर द स्पेसिफिक और पर्टिकुलर टेस्ट, जैसे कि चाहे वो स्टरलिटी टेस्टिंग हो चाहे वो दैट अनदर टेस्ट हो. ओके, देन कंपोनेंट्स इन द मीडिया सुटेबिलिटी टेस्ट, और दैट टू कंपोनेंट्स यू हैव टू कीप इन माइंड, वन इज द मीडिया स्टरिलिटी टेस्ट एंड अनदर वन इज द ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट. एज द नेम सजेस्ट हियर, मीडिया स्टरिलिटी टेस्ट इसका मतलब क्या है, जैसे कि एक एग्जाम्पल मैंने बताया था आपको कि आपने आज न्यूट्रिएंट मीडिया स्टरलाइज किया, ऑटोक्लेव किया, लेकिन ये मीडिया आपको कल यूज करना है. ओके, तो इसके लिए हम जनरली नहीं करते लेबोरेटरीज में कि जब मीडिया हमारा तैयार होता है, ऑटोक्लेव होता है, स्टरलाइज होता है, और जब हमें वो कल यूज करना पड़ता है तो डायरेक्टली हम क्या करते हैं, उसे फ्रिज में रख देते हैं. ओके, और दूसरे दिन आने के बाद, मेल्ट करने के बाद वो मीडिया हम डायरेक्टली यूज करते हैं. लेकिन मीडिया अगर वहां पे प्रॉपर स्टरलाइज भी अगर नहीं हुआ होता है तो भी यहाँ पे आपको ग्रोथ नहीं दिखेगी, क्योंकि ये मीडिया, न्यूट्रिएंट मीडिया आपने फ्रीजर और फ्रीज में रखा है. तो दैट लो टेम्परेचर इट डज नॉट अलाउ द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, दो दैट स्टरिलिटी दैट ऑटोक्लेविंग इज नॉट प्रॉपरली डन. लेकिन वही मीडिया अगर आप इंक्यूबेटर में रखते हो तो दूसरे दिन आपको पता चल जाएगा कि जो ऑटोक्लिंग हमने की है ये प्रॉपरली हुई है या नहीं हुई है. अगर प्रॉपरली ऑटोक्लिंग होती है तो इंक्यूबेटर में रखने के बाद भी, क्योंकि इन इंक्यूबेटर यू आर प्रोवाइडिंग द ऑप्टिमम टेम्परेचर. ओके, इंक्यूबेटर में ऑप्टिमम टेम्परेचर प्रोवाइड करने के बाद भी अगर कुछ भी ग्रोथ वहां पे नहीं होती या फिर कंप्लीट ग्रोथ वहां पे अब्सेंट होती है, तो इसका मतलब है जो ऑटोक्लेविंग आपने किया है ये बहुत अच्छी तरह से हुआ है, या फिर उसे हम वैलिडिटी ऑफ द स्टरलाइजेशन टेस्ट कहेंगे, या फिर उसे हम मीडिया स्टरलिटी टेस्टिंग भी कहते हैं. अभी मार्केट में कुछ स्ट्रिप्स आ रहे हैं, तो इमिडिएटली दैट स्ट्रिप्स आपने मीडिया में रखने के बाद अगर वो मतलब दिखाता है पूरा वहां पे. और दूसरी जो टेस्ट है ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट है, मतलब जो न्यूट्रिएंट मीडिया उसमें या फिर जो कंपोनेंट आपने डाले हैं या फिर जो ऑलरेडी अवेलेबल डिहाइड्रेटेड मीडिया आपने यूज किया है, तो ये बैक्टीरिया की ग्रोथ प्रमोट करता है या नहीं करता है, तो ये भी वहां पे चेक करना पड़ता है, और उसी को हम कहते हैं ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट. तो जनरली हम हमारे लेबोरेटरी में ये नहीं करते, बराबर है. मीडिया भी अगर हमें कल यूज करना है तो भी हम उसे चेक नहीं करेंगे कि इसका ऑटोक्लिन प्रॉपरली हुआ है या नहीं हुआ है, तो हम इसे डायरेक्टली रखेंगे, एक तो फ्रीजर में रख देंगे और दूसरे दिन आने के बाद वो मीडिया हम डायरेक्टली यूज करते हैं. ओके, और ऐसे नहीं करते हम कि चलो इसका हम स्टरलिटी टेस्ट देखेंगे कि रियली, और या फिर ये ऑटोक्लिन का वैलिडिटी हम चेक करेंगे, तो ये हम जनरली नहीं करते. या फिर रिसर्च इंस्टीट्यूट में किया जाता है कि क्योंकि वहां पे कुछ मतलब कुछ मतलब वहां पे स्टैंडर्ड लगता ही है, और उसी तरह का स्टैंडर्ड फार्मास्यूटिकल में, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में लगता है, क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट में लगता है, तो इसीलिए वहां पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं चलता. ओके, अगर हम करेंगे कि चलो कोई बात नहीं देखेंगे क्या होता है, तो उतना ही हमारा, हम ये काम अगर हम ये टेस्ट हम नहीं परफॉर्म करेंगे तो उतना ही हम डिपार्टमेंट में थोड़ा सा आराम करेंगे, ये अगर आप सोचोगे तो मे बी फॉल्स रिजिटिव रिजल्ट आपके आ सकते हैं, या फिर इंटरव्यू में भी आपका क्लॉस चेकिंग वहां पे हो सकता है, तो आपको अकॉर्डिंग टू गाइडलाइंस ही बताना पड़ेगा इंटरव्यू में भी, दो यू आर नॉट डन दैट प्रैक्टिकल्स इन योर यूजी और पीजी एज पर यूएसपी और लाइक दैट. अगर आपने नहीं भी बनाए हैं, नहीं भी किए हैं प्रैक्टिकल उस मेथड से,
उस गाइडलाइन से, तो फिर भी आपको इंटरव्यू में ये बताना चाहिए कि व्हाट एवर दैट प्रोसीजर्स विल बी, वी हैव टू फॉलो दैट पर अकॉर्डिंग टू द गाइडलाइंस, अकॉर्डिंग टू द प्रोटोकॉल्स और अकॉर्डिंग टू द यूएसपी. ओके, सो ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट कैसे परफॉर्म की जाती है, सो दैट टू टेस्ट द एबिलिटी ऑफ दैट मीडिया और दैट न्यूट्रिएंट मीडिया टू सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, हियर दिस ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट इज परफॉर्म एंड हियर दैट न्यूट्रिएंट मीडिया ऑन विच यू आर परफॉर्मिंग दैट ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट दैट इज इनोक्युलेटेड विद लेस देन 100 कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट्स ऑफ टेस्ट ऑर्गेनिज्म अप्रोक्सीमेटली. वो इनोकुलम वहां पे मतलब इनोकुलेट किया जाता है न्यूट्रिएंट मीडिया में एंड देन इट इज केप्ट फॉर द इंक्यूबेशन. ओके, एंड आफ्टर इंक्यूबेशन अगर कुछ ग्रोथ वहां पे अच्छी तरह से दिखती है, क्योंकि अगर न्यूट्रिएंट्स उसमें अवेलेबल है, अगर वो न्यूट्रिएंट मीडिया ग्रोथ सपोर्ट करता है, ग्रोथ प्रमोट करता है, तो डेफिनेटली दैट पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट मीडियम विल प्रमोट और विल अलाउ टू ग्रो दैट टेस्ट ऑर्गेनिज्म हियर. एंड अकॉर्डिंग टू द इंडियन फार्माकोपिया दीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट ऑर्गेनिजम्स आर सिलेक्टेड फॉर दी ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट. जैसे कि अगर ये न्यूट्रिएंट मीडिया है आपका फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम, क्योंकि हमने कंपोजिशन भी पिछले स्लाइड में देखा है इसका, तो उस वक्त हमें टेस्ट ऑर्गेनिज्म कौन से यूज करने चाहिए, ये क्लॉस्ट्रिडियम स्पोरोजिन्स अमेरिकन टाइप कल्चर कलेक्शन, ये इसका आइडेंटिफिकेशन नंबर है. और जो इंक्यूबेशन टेम्परेचर रहेगा ये 30 to 35 डिग्री सेल्सियस रहेगा, और जो ड्यूरेशन रहेगा ये 3 डेज का रहेगा. ओके, फॉर ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट. और टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो ग्रो हो जाएंगे इस पे वो रहेंगे अनैरोबिक. ओके, अगेन स्टैफिलोकोकस ऑरियस, सिडोमोनास एरोजिनोसा. तो व्हेन यू आर यूजिंग दिस थ्री टेस्ट ऑर्गेनिज्म, सो दिस थ्री टेस्ट ऑर्गेनिज्म यूज यू कैन यूज इन दी ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट व्हेन यू आर यूजिंग दिस फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम, या फिर आपको फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम की ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट परफॉर्म करनी है, तो आपको ये तीन टेस्ट ऑर्गेनिज्म यहाँ पे यूज करने पड़ते हैं, दैट इज अकॉर्डिंग टू द आईपी और इंडियन फार्माकोपिया. देन अल्टरनेटिव थायोग्लाइकोलेट मीडियम, अल्टरनेटिव का मतलब हमने यहाँ पे देखा था कि जिसमें अगार प्रेजेंट नहीं है, ये अल्टरनेटिव थायोग्लाइकोलेट मीडियम. तो ये मीडियम का अगर आपको ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट करना है तो यू हैव टू यूज दिस बैक्टेरॉइड्स वल्गैटस क्लॉस्ट्रिडियम स्पोरोजिन्स एंड बैसिलस सबटिलिस. दीज आर द आइडेंटिफिकेशन नंबर अमेरिकन टाइप कल्चर कलेक्शन एंड दीज आर द पैरामीटर्स हियर, टेम्परेचर, इंक्यूबेशन टेम्परेचर, इंक्यूबेशन टाइम एंड टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स विच कैन बी ग्रोन और द ग्रोथ ऑफ विच कैन बी प्रोमोटेड ऑन दिस अल्टरनेटिव थायोग्लाइकोलेट. तीसरा जो मीडियम है सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट, और उसके लिए जो टेस्ट ऑर्गेनिज्म है ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट के लिए, दैट इंक्लूड्स एस्परजिलस ब्रैसिलेंसिस, कैंडिडा अल्बिकन्स एंड बैसिलस सबटिलिस. एंड ये इंक्यूबेशन कंडीशन है यहाँ पे इस तरह से. ओके, नाउ दिस इज अबाउट द ग्रोथ प्रमोशन टेस्ट. नाउ दिस स्टरिलिटी टेस्टिंग क्या, हाउ इट इज परफॉर्म, अभी कौन से टेक्निक यहाँ पे यूज किए जाते हैं. सो थ्री टेक्निक्स आर यूज फॉर स्टरिलिटी टेस्टिंग. द फर्स्ट वन इज मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन स्टरिलिटी टेस्टिंग, सेकंड वन इज डायरेक्ट ट्रांसफर स्टरिलिटी टेस्टिंग एंड थर्ड वन इज द प्रोडक्ट फ्लश स्टरिलिटी टेस्टिंग. सी मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन एंड अनदर वन इज हियर डायरेक्ट ट्रांसफर स्टरिलिटी टेस्टिंग, और तीसरी जो टेस्ट है प्रोडक्ट फ्लश स्टरिलिटी टेस्टिंग. अब ये तीनों नाम से आपको कुछ ना कुछ अंदाज यहाँ पे आ सकता है कि इस पर्टिकुलर टेस्ट में क्या हो सकता है, ये भी लॉजिक हमें मतलब डेवलप करना पड़ता है कि एंड दैट विल बी वेरी यूजफुल ड्यूरिंग योर इंटरव्यू. कि ऐसा नहीं हो सकता कि चलो हम कुछ क्वेश्चन हमने निकाल के रखे क्वालिटी कंट्रोल के इंटरव्यू के लिए, और वो हम उसका मतलब थोड़ा सा ऐड करके उसे जाएंगे इंटरव्यू को, तो वहां पे कुछ भी मतलब हो सकता है. एंड दैट इज एक्चुअली द स्किल हाउ यू विल मैनेज द इफ एनी प्रॉब्लम्स कम्स ड्यूरिंग योर जॉब. एनी प्रॉब्लम मतलब कि अगर कुछ प्रॉब्लम आ सकता है, प्रॉब्लम आ सकता है मतलब यहाँ पे कि जब कोई काम आप कर रहे हो लेबोरेटरी में और अगर आपको कुछ सर्टन प्रॉब्लम वहाँ पे आ गया, तो उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को, सिचुएशन को आप किस तरह से मैनेज करते हो, बराबर है? क्योंकि दैट इज ऑल्सो द वेरी इंपॉर्टेंट. ऐसा नहीं कि चलो ये हमने पढ़ के जा रहे, आज ये टेस्ट डिपार्टमेंट में परफॉर्म करनी है और ये हम पढ़ के जा रहे हैं, और उसके बाद अगर कुछ सिचुएशन वहां पे हो गई तो वो भी आपको मतलब
याद करनी पड़ती है या फिर वो मैनेज करनी पड़ती है, इन द सेंस यू हैव टू फाइंड आउट द सॉल्यूशन दैट इमरजेंसी एट दैट इमरजेंसी है। तो इस तरह से तो ये मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन टेक्निक आपको पता है। सो जैसे कि हमने माइक्रोवेव लिमिट टेस्टिंग में किया था, उसी तरह से ये मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन टेक्निक है। एंड दैट इज द मेथड फॉर द चॉइस ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स फॉर स्टरिलिटी टेस्टिंग, ओके। एंड बट इट इज नॉट द मेथड फॉर द चॉइस ऑफ मेडिकल डिवाइसेस। ये अलग अलग है, प्रोडक्ट है, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट दैट मे बी प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड और इट मे बी प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ सॉलिड, लेकिन मेडिकल डिवाइस इट इज ऑलवेज प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ सॉलिड स्टेयर, जैसे कि हम टेंट्स कहते हैं, जो बाईपास सर्जरी या फिर लाइक वहां पे मतलब हार्ट में की जाती है, या फिर कुछ डिवाइसेस होते हैं मेडिकल डिवाइसेस, ओके। एंड द एप्रोप्रिएट यूज ऑफ दिस टेस्ट फॉर द डिवाइसेस विच कंसिस्ट ऑफ द प्रिजर्वेटिव्स और इफ कंसिस्ट ऑफ द बैक्टीरियोस्टैटिक दैट विल प्रिवेंट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और फंगिस्टैटिक दैट विल प्रिवेंट द ग्रोथ ऑफ फंजाई। स्टैटिक इन द सेंस हियर दे आर प्रिवेंटिंग द ग्रोथ, ठीक है। एंड विथ मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन हियर द कंसेप्ट इज दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इफ दे आर प्रेजेंट इन द फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट दैट विल ट्रैप्ड ऑन द मेम्ब्रेन फिल्टर पैड और दैट विल कलेक्ट ऑन द सर्फेस ऑफ द मेम्ब्रेन फिल्टर पैड हैविंग दिस साइज हियर 0.45 माइक्रॉन पोर साइज ऑफ दैट फिल्टर पैड। तो उसपे मतलब जब आप मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन करोगे, सैंपल जब आप पोर करोगे, तो वहां पे जो पैथोजन पैथोजन्स इन द सेंस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अगर कुछ प्रेजेंट है स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट में, तो वो पैथोजन्स वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स इस मेम्ब्रेन फिल्टर पैड में ट्रैप हो जाएंगे और वेन यू विल ट्रांसफर दिस मेम्ब्रेन फिल्टर पैड ऑन दिस न्यूट्रिएंट मीडिया, ओके। अभी ये मेम्ब्रेन फिल्टर पैड आपको कहाँ पे ट्रांसफर करना है, दैट इज ट्रांसफर टू द पर्टिकुलर मीडिया और स्पेसिफिक मीडिया। एंड फॉर दैट द मीडिया इज हियर फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम पे हमें ट्रांसफर करेंगे मेम्ब्रेन फिल्टर पैड को, या फिर वी हैव टू ट्रांसफर दैट मेम्ब्रेन फिल्टर पैड ऑन दी सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम, ओके। सो दिस एफटीएम और फ्लूइड थायोग्लाइकोलेट मीडियम इट इज सिलेक्टेड बिकॉज दिस न्यूट्रिएंट मीडिया इट सपोर्ट्स द ग्रोथ ऑफ एनएरोबिक एज वेल एज एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ओके। बोथ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कैन बी ग्रो हियर एंड दैट सोयाबीन केजिन डाइजेस्ट मीडियम इट इज सिलेक्टेड बिकॉज इट हैज द एबिलिटी टू अलाउ द ग्रोथ और टू सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ एरोबिक बैक्टीरिया एंड एट द सेम टाइम टू सपोर्ट द ग्रोथ ऑफ फंजाई। एंड हियर द इंक्यूबेशन टाइम इज 14 डेज 1-4। वॉट इज द रीजन हियर टू इंक्यूबेट दैट मीडिया एट दिस लॉन्गर ड्यूरेशन एंड दैट इज द मेन रीजन इज टू अलाउ द ग्रोथ ऑफ स्लो ग्रोअर्स, क्योंकि कुछ बैक्टीरिया कुछ ईस्ट है मोल्ड्स है ये कम इंक्यूबेशन टाइम में ग्रो नहीं होते। और अगर हम ऐसे कंसिडर करेंगे, चलो 2 दिन इंक्यूबेशन टाइम हो गया और वहां पे हमने देखा कि कोई भी ग्रोथ वहां पे प्रेजेंट नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि दैट पर्टिकुलर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट डज नॉट कंसिस्ट ऑफ एनी कंटेमिनेंट्स और इट इज स्टराइल। इट इज स्टराइल इसका मतलब ये है कि जो भी प्रोसेस वहां पे स्टेरिलाइजेशन के लिए यूज की है उस फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट के स्टरलाइजेशन के लिए इसकी वैलिडिटी वहां पे हो गई। लेकिन 2 दिन में अगर आप देख रहे हो, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये कंप्लीटली स्टराइल है या फिर वो मेथड प्रॉपरली यूज की गई है। लेकिन ये भी हो सकता है वहां पे कि कुछ स्लो ग्रोवर्स उस फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स में प्रेजेंट है जो कि 2 दिन में ग्रो नहीं होते, तो इसीलिए हमें वी हैव टू इनक्यूबेट फॉर 14 डेज। या फिर अगर आपका एक्सपीरियंस अच्छा है या फिर आपका ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छी तरह से है, तो ये 2 दिन में भी 4 दिन में भी आप अच्छी तरह से ये ग्रोथ आपको वहां पे दिखेगी, वो पैथोजन आपको मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म वहां पे आपको दिख सकते हैं और कम ड्यूरेशन भी आप वहां पे बता सकते हैं कि दैट पर्टिकुलर स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। अभी स्टराइल का है, व्हाई वी आर गोइंग टू से इट एज अ स्टराइल बिकॉज इट इज फॉलोड द स्टरलाइजेशन प्रोसीजर हियर, ओके। कि दैट पर्टिकुलर स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इट इज कंटेमिनेटेड और इट इज नॉट कंटेमिनेटेड, ओके। या फिर ये स्टरिलिटी टेस्ट पास हो गए, तो इस तरह से हम वहां पे कह सकते हैं। तो मतलब ये इस तरह से हमें ये टेस्ट वहां पे परफॉर्म करनी पड़ती है। और जो सेकंड टेस्ट है वो है डायरेक्ट ट्रांसफर। अभी इसका जो कैलकुलेशन है मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन टेक्निक का,
जो कल मैंने बताया था कैलकुलेशंस, वही कैलकुलेशन यहां पे भी यूज किया जाता है, कॉलोनी फॉर्मिंग यूनिट्स पर ml, ओके, सेम कैलकुलेशन, क्योंकि यहां तक अभी कैलकुलेशन मैंने इंक्लूड नहीं किया इस स्लाइड में, व्हाई, तो इसका मतलब ये नहीं कि चलो वहां पे ग्रोथ दिखी, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, तो दैट कैलकुलेशन यू हैव टू डन, ओके, फाइनल कैलकुलेशन भी आपको वहां पे करना है, और उसका डॉक्यूमेंटेशन, मतलब जो फॉर्मेट होते हैं फार्मास्यूटिकल कंपनी में अलग अलग टेस्ट के रिजल्ट रिकॉर्ड करने के लिए, जिसे हम डॉक्यूमेंटेशन कहते हैं, और बहुत सारी जगह पे वो मेंशन भी होता है जॉब प्रोफाइल में, जॉब डिस्क्रिप्शन में, अगर कुछ ऐड आती है तो वहाँ पे मेंशन किया होता है कि पर्टिकुलर प्रोडक्ट, मतलब टेस्ट का या फिर जॉब का डॉक्यूमेंटेशन वहाँ पे कैंडिडेट को मालूम होना चाहिए, आना चाहिए, ओके, तो वो भी आप थोड़ा सा देखते चलिए कहीं पे भी, मतलब कहीं पे आपको पीडीएफ फाइल मिलती है, कहीं पे आपको कुछ वीडियोस मिलते हैं यूट्यूब पे कि पर्टिकुलर टेस्ट का डॉक्यूमेंटेशन कैसे करते हैं, तो ये थेरोटिकली भी अगर आपको मालूम हो जाता है तो दैट विल बी वेरी यूजफुल टू ड्यूरिंग योर इंटरव्यू ईयर, क्योंकि उन्हें इंपॉर्टेंट वो है कि डॉक्यूमेंटेशन, अगर जॉब प्रोफाइल में उन्होंने मेंशन किया है कि ये डॉक्यूमेंटेशन आपको पता होना चाहिए, ओके, तो और जब आप इंटरव्यू को जाते हो या फिर आपका इंटरव्यू रिज्यूम सपोज शॉर्टलिस्टेड हो गया एंड वेन यू आर गोइंग फॉर दैट इंटरव्यू, सो डेफिनेटली दे विल आस्क क्वेश्चंस अबाउट दैट डॉक्यूमेंटेशन, तो इसीलिए आपको थोड़ा सा उसके बारे में भी मतलब तैयार होके जाना है कि अगर कुछ डॉक्यूमेंटेशन अगर उन्होंने क्वेश्चन पूछते हैं तो वो भी हमें देख लेना चाहिए, तो इस तरह से भी आपकी इंटरव्यू का वहाँ पे प्रिपरेशन कर सकते हो या फिर जा सकते हो। तो ये डायरेक्ट ट्रांसफर का जो बोला था मैंने, सो अकॉर्डिंग टू दैट, सो दैट इज, सो हियर डायरेक्ट ट्रांसफर स्टेरिलिटी टेस्टिंग हियर एंड दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और वायबल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दैट मे बी इन द और ऑन द प्रोडक्ट आफ्टर फॉल्टी और इनएडिक्वेट स्टरलाइजेशन, अगर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट का मैन्युफैक्चरिंग होने के बाद स्टरलाइजेशन प्रोसेस अगर फॉल्टी है या फिर स्टरलाइजेशन प्रोसेस इनएडिक्वेट है, तो डेफिनेटली दैट फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट विल कंसिस्ट ऑफ द कंटेमिनेटिंग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स और इट कंसिस्ट ऑफ द दैट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हियर एंड व्हेन यू विल ट्रांसफर दैट प्रोडक्ट हियर, सो दे विल ग्रो इन दैट न्यूट्रिएंट मीडिया, ओके, and this is generally done the direct transfer sterility testing with the true or it is especially true with damaged microorganisms or that pathogens where the damage or the injury to the microorganisms is due to the sublethal sterilization process, kyunki agar achhi tarah se process nahi hoti hai to that bacteria get, they are not completely killed but they get damaged or they get injured, and all microorganisms have the biological repair mechanisms, जैसे कि हमारे अगर कुछ इंजरी होती है तो आफ्टर सम डेज देयर इज अ हीलिंग ऑफ दैट वुंड, लाइक दैट दिस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दो दे आर डैमेज, दो दे आर इंजर्ड बिकॉज ऑफ सब लिदल स्टरलाइजेशन प्रोसेस या फिर इनएडिक्वेट प्रोसेस, बट दे हैव द बायोलॉजिकल रिपेयर मैकेनिज्म एंड दे टेक एडवांटेज ऑफ दिस नेचुरल कंडीशन एंड दे रिपेयर देमसेल्स एंड दे ग्रो ऑन दैट न्यूट्रिएंट मीडिया आल्सो, ओके, सो इन दिस डायरेक्ट ट्रांसफर स्टरिलिटी टेस्टिंग that entire product should be immersed in the test fluid as the name suggests here, direct transfer sterility testing, okay, direct transfer, so that entire product it should be immersed in the test fluid, that may be larger devices, then patient contact areas that should be immersed, and sometimes large catheters, if there is a large catheters are there, then that can be syringe filled with the test media in that or before immersion in the actual nutrient media here, so in this way that product, for example, that is immersed in the test fluid, and that's why that test is called as the direct transfer sterility testing, and the that method or this test, it requires that the product which is to be transferred to separate containers of both that fluid thioglycolate medium or soybean casein digest medium, and that product if you want to cut that product, if it is a larger product, so that can be cut in the part here, and that can be done with the aseptic condition or aseptically, and then it is it is transferred as a whole if it is a small product into the containers which consist of the that nutrient media and that test article should be completely immersed in the
test media are. That may be FTM or that may be this SCDM. Okay, and this USP limits the media volume up to 2500 ml or that 2.5 liter. मतलब इतना मीडिया, न्यूट्रिएंट मीडिया हम यहाँ पे ले सकते हैं और इतने न्यूट्रिएंट मीडिया में आपका जितना बड़ा प्रोडक्ट वहां पे इमर्स हो सकता है आप वहां पे कर सकते हो. एंड आफ्टर इमर्सिंग और आफ्टर ट्रांसफरिंग दैट प्रोडक्ट हियर, देन दैट सैंपल्स आर इनक्यूबेटेड अगेन फॉर 14 days. 14 days के लिए वहां पे इनक्यूबेट कर सकते हैं और बाद में फिर वहां पे ग्रोथ उनकी देख सकते हो. ओके, सो आई विल स्टॉप हियर. थोड़ा सा पार्ट इसमें रह गया है, जस्ट 2-3 स्लाइड, जस्ट आई विल फिनिश दैट. नाउ द थर्ड टेस्ट इज हियर, दैट इज प्रोडक्ट फ्लश स्टरलिटी टेस्टिंग. सो दिस इज द थर्ड टेक्निक फॉर द स्टरलिटी टेस्टिंग, एंड दैट प्रोडक्ट फ्लश स्टरलिटी टेस्टिंग, इट इज रिजर्व फॉर द प्रोडक्ट्स दैट हैव हॉलो ट्यूब्स. फॉर एग्जाम्पल ट्रांसफ्यूजन और इन्फ्यूजन असेंबलीज वेयर द इमर्शन इज इम्प्रैक्टिकल, इट और इट कैनॉट बी डन. ओके, एंड दिस मेथड इज इजी टू परफॉर्म एंड रिक्वायर्स अ मॉडिफिकेशन ऑफ दैट फ्लूइड थायोग्लाइकोलिक मीडिया फॉर स्मॉल ल्यूमेन डिवाइसेस और दैट ट्यूब्स हियर, एंड दैट प्रोडक्ट्स आर फ्लश विद फ्लूइड डी सोल्यूशन एंड देन इट इज रिलेटेड विद द मेम्ब्रेन फिल्टर्ड एंड देन प्लेस्ड इनटू दिस फ्लूइड थायोग्लाइकोलिक मीडियम और इन दिस SCDM, that is soybean casein digest medium. But generally that two methods are used here, the direct transfer and membrane filtration. Okay, तो अभी ये सब टेस्ट करने के बाद रिजल्ट का इंटरप्रिटेशन आप कैसे करोगे कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है या फिर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट में कंटेमिनेशन है या नहीं है, तो इसका इंटरप्रिटेशन आप कैसे करोगे? सो यू हैव टू ऑब्जर्व द ग्रोथ, चाहे वो मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन हो चाहे वो डायरेक्ट ट्रांसफर हो. तो यू हैव टू, that growth is determined by observing the nutrient media or that plates, and generally if that nutrient media is clear, liquid medium is clear for example, so that can be observed for the cloudiness or that can be observed for the turbidity. क्योंकि अगर वहां पे growth आती है तो turbidity वहां पे होती है. तो वहां पे वहां पे टर्बिडिटी होती है. सो टर्बिडिटी का मतलब क्या है कि व्हाई दैट टर्बिडिटी इंडिकेट्स हियर, सो दैट टर्बिडिटी इंडिकेट्स देयर इज अ ग्रोथ ऑफ माइक्रोऑर्गेनिज्म टेक्स प्लेस, दैट मींस दैट फार्मास्यूटिकल स्टराइल फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट इज कंटेमिनेटेड. ओके, एंड वंस द ग्रोथ इज डिटेक्टेड बाय यूजिंग दैट टर्बिडिटी और सो we can say that that product is contaminated or there is a presence of that different types of microorganisms.